अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूँ टीए मोटर्स से मोहम्मद ताहिर। ये भाई मेरे पास आए थे और इन्हीं से पूछते हैं कि इस गाड़ी में क्या फ़ॉल्ट था और इन्हें क्या काम करवाया है और हमें कितनी देर लगी है इनका फ़ॉल्ट ख़त्म करते हुए। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान, आपकी गाड़ी में मसला क्या आ रहा था? मेरी गाड़ी में मसला ये था कि ये जब मैं इसको लो आरपीएम पे गाड़ी क्रॉल करती तो ये झटके लेती थी बहुत बुरे। ठीक है, पूरी गाड़ी हिलती थी। ठीक है। और उसके बाद जो है मैंने इसका पूरा एक दफ़ा इंजन जो है ये ऑयल भी खाती थी, लेकिन मैंने इसका इंजन जो है वो पूरा अभी ओवरऑल करवाया है। ठीक है, 2-3 दफ़ा मैं इसकी ट्यूनिंग करवा चुका हूँ। ठीक है, उन्होंने कहा जी इसकी ट्यूनिंग करवाएं। अब जिसने इंजन की है, ठीक है, वो मुझे कह रहा था कि इसके सेंसर का मसला है। मैं 6 चक्कर उसके पास लगा चुका हूँ। ठीक है, कह रहा था वो बड़ा मैकेनिक है, उसके पास मैं लेके जाऊँगा, इसके सेंसर चेक करेंगे। ठीक है। अब आपकी मैं वीडियो देख के आपकी वर्कशॉप पे आया हूँ, आपने 5 मिनट के अंदर जो है मेरा ये एरर फिक्स कर दिया। आपने फ़ौरन से चेक करके बताया जी इसका वो जो प्लग वायर्स थी वो शॉर्ट थी। ठीक है, और आपने बड़ी मोहब्बत के साथ इसकी ट्राई ली है सबसे पहले और 5 मिनट में मेरा फिक्स हो गया। हालांकि इस फॉल्ट के लिए 90% आप जिस मर्ज़ी के पास जाए, पहला फतवा होता है कि ट्यूनिंग करवानी। हाँ, पहले ने यही किया। ठीक है, पहले ने यही किया, उसने ट्यूनिंग करवाई है कि वो तकरीबन 4 घंटे लगाए और पहली दफ़ा 10,000 का बिल बनाया है उसने मेरा, सिर्फ ट्यूनिंग पे। सिर्फ ट्यूनिंग है। उसने कहा जी इधर से वो चिमटे हैं, इसका ये इशू है, वो इशू है, ये इस वजह से झटके ले रही है। ठीक है, तो दोस्तों अब मेरा अक्सर ये भाई मेरे पास आए थे यूट्यूब से वीडियो देख के। मेरा ख्याल है कि जैसे ही आए इन्हें मुझे फ़ॉल्ट बताया, मैंने प्लग लीडें उठाई और हमारे पास ऑलरेडी पड़ी होती हैं दूसरी, हमने काबली लगा के इनको ट्राई दी, इनकी गाड़ी ठीक हुई और उठा के नई लगा दी। तो जब भी आपकी गाड़ी एक कल्टेक्स है, 2011 मॉडल है, 16 मॉडल है, जब भी आपकी गाड़ी में कोई मिस फायर हो या स्लो में झटका हो तो आप सबसे पहले अपनी प्लग लीडें चेक कराएं मीटर पे, या इसको ये शॉर्ट तो नहीं है, इसकी किनारी चेक कराया करें। ठीक है, अब इनको सिर्फ ये प्लग लीडें जो उनसे है ना, मेरा ख्याल है कि अगर 10,000 एक ने लिया है, 3,000 एक ने आपने बताया जैसे ट्यूनिंग का लिया है, तकरीबन 15-18 हज़ार रुपये की सिर्फ इनको ये प्लग लीडें पड़ गई हैं। तो बात ये इनकी गलती नहीं है। मैं अक्सर कहता हूँ कि मैं किसी मैकेनिक को बुरा नहीं कहता, इलेक्ट्रिशियन को बुरा नहीं कहता, लेकिन मेरा सिर्फ सवाल ये है कि इनका क्या कसूर है कि इनको ये प्लग लीडें जो उनसे इतनी महंगी पड़ गई हैं, फिर टाइम अलग से ख़वार, और जो मैकेनिकल के पास बैठ के 2-4 घंटे वो अलग ज़ाया, तो नतीजा सिर्फ प्लग लीडें थी। ठीक है, तो बस इसीलिए जो मैं आप कहता हूँ वीडियो में कि यार काम अपना ईमानदारी से करें, अल्लाह ताला आसानी देगा। तो भाईजान अब आपका क्या कहना है कि ये जो आपके सिर्फ प्लग लीडों का इशू था और आपको इतनी परेशानी और इतना सामना किया है? अक्सर मैं यूट्यूब पे मैकेनिकों के बारे में कहता हूँ कि यार थोड़ा सा एहतियात किया करें, कस्टमर का ख्याल किया करें। तो मुझे जो फीडबैक मिलता है कि यार आपको फॉल्ट समझ आ गया, तो इसका मतलब ये है कि यार अगले को नहीं समझ आया होगा। लेकिन आपका क्या कसूर इसमें? देखिए वही कि नया बंदा जो है इस मार्केट के अंदर, मैं तकरीबन 4 घंटे मैं उधर सुल्तान वाले खूह पे घूमता रहा हूँ। ठीक है, और उन्होंने भी मुझे बड़ा जलील किया है। ठीक है, आप की मैं वीडियो देख के आया हूँ, अल्लाह करे हमारे सारे मैकेनिक की आपकी तरह हो जाएं, लेकिन ये बहुत मुश्किल काम है कि सारे इतने अच्छे हो जाएं। तो अल्लाह आपका कारोबार अच्छा करे और मैं बड़ा खुश हूँ और आप इसी तरह। सर आपका आने का बहुत शुक्रिया, आप आएँ हमारे पास। लेकिन देखें, अक्सर मैं मैकेनिकों को कहता हूँ अगर वो अपना काम ईमानदारी से करते, प्लग लीडें डाल देते, तो आज आप उनके एक कस्टमर बन जाते। ठीक है दोस्तों, ये मैंने एक कस्टमर नहीं बनाया, ये पूरी चेन है। इनके कोई भी अजीज़कारे होंगे, दोस्त होंगे, यार होंगे, ये कहेंगे यार आप टीए मोटर्स पे चले जाएँ। तो इसीलिए अल्लाह ताला जो बरकतें देता है वो यहीं देता है। अल्लाह का बड़ा करम है हम पे। ठीक है, तो कि हम कस्टमर बसन देखें, काम करेंगे, अपनी मजदूरी चार्जेस ये लेंगे, लेकिन हमने इनको भी कमाया। ठीक है, और इनके जो भी अजीज़कार हैं, दोस्त हैं, वो सारे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से जब भी कोई फॉल्ट होगा कहेगा यार आप फ़लानी जगह चले जाएं। ठीक है, तो ये एक चैन होती है, आप अपनी चैन बनाएं। ठीक है, एक काम नहीं आता आप उसे सीखें, करने की कोशिश करें। ठीक है, मैं भी इस बात के ख़िलाफ़ हूँ कि किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, मैं बुरा नहीं कह रहा, लेकिन सिर्फ मेरा सवाल ये है कि इनका क्या कसूर है कि इनको अगर ये सिर्फ प्लग लीडें जो आपकी 2,000-2,500 रुपये का सेट है, ये अगर इनको 15 से 18,000 रुपये की पड़ेंगी, तो फिर आप बताएं कि क्या गाड़ी वाले का गाड़ी बंदा वो आसान वाले कि यार क्या मैंने ले लिया, इससे अच्छा तो मैं जो सा कोई मेहरान ले लेता। ठीक है, तो ये लोगों का माइंड ख़राब करने वाली बात है। आपका जिस चीज़ का फॉल्ट हो आप कोशिश करें कि उसमें तवज्जो दें, आप मीटर रखें, उसको चेक करें। तो जब भी आपकी गाड़ी में ख़ास तौर पे झटकों का मसला हो, अगर आपकी कॉइलों वाली है तो कॉइलें चेक करें, अगर आपकी डिस्ट्रीब्यूटर वाली है तो आप इसकी प्लग लीडें लाजमी चेक किया करें। तो इंशाल्लाह दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।